हे फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे हिकअप्स के बारे में, यानी कि हिचकियों के बारे में। इसमें हम अक्सर बचपन से सुनते आए हैं मम्मी और दादी से कि हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है, बट ऐसा कुछ नहीं है। हमारे डायफ्राम मसल्स में अचानक से चमक आने के कारण होता है। इसकी वजह क्या है? अल्कोहल लेना, स्मोकिंग लेना, इसके साथ साथ जल्दी जल्दी खाना खाना या पानी पीना। इसमें हम घरेलू उपयोग क्या करेंगे? आइस क्यूब वगैरह खा सकते हैं, आइसक्रीम ले सकते हैं। इसमें हम लंबी सांस लेंगे 3 से 4 बार। इसमें नोज को पिंच करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीते हैं। अगर इसमें फिर भी कम नहीं होता तो हम डॉक्टर से कंसल्ट लेकर के टैबलेट बाइक्लोफेन 3 बार लेंगे, जब तक कि हिचकी रुकती नहीं। इसमें इंजेक्शंस बस्कोपेन देंगे, आईएम देते हैं, और सीवियर केस के अंदर हम स्टमक वॉश करते हैं, जैसे कि सोडा बाइकार्ब देते हैं 1%। हिस्टेरिकल टेंडेंसी के अंदर इसमें टैबलेट अल्प्राजोलम देते हैं, 3 बार देंगे। और इसमें लैब इन्वेस्टिगेशंस के अंदर ब्लड यूरिया करवाते हैं, सीरम क्रिएटिन करते हैं, एक्सरे के यूबी करते हैं, एक्सरे के चेस्ट एक्सरे करते हैं, और इसमें यूजी एब्डोमेन भी करते हैं। और इसमें ब्लड यूरिया जो होता है ज़्यादा बढ़ता है जब यूरिन को रोकते हैं। ये इसकी वजह से हिचकियाँ वगैरह भी आती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।